आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप लोगों को व्हाट्सएप के अंदर नोटिफिकेशन से रिलेटेड इशू आ रही है, नोटिफिकेशन की साउंड नहीं आ रही है या फिर नोटिफिकेशन प्रॉब्लम साउंड दे रही है, तो किस तरीके से आप नोटिफिकेशन की साउंड प्रॉब्लम आप फिक्स करोगे। तो वीडियो को आप यहाँ पे पूरा ज़रूर देखें। अभी हम व्हाट्सएप को खोल चुके हैं और यहाँ पे नोटिफिकेशन की साउंड की इशू काफ़ी सारे लोगों को है। क्या करना है आपको, चलिए बताते हैं। यहाँ पे सबसे पहले व्हाट्सएप खोलिए और यहाँ पे ऊपर 3 डॉट्स मिलेंगे, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और सेटिंग्स पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे आपकी सेटिंग्स आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आपका मतलब सेटिंग आ जाएगी व्हाट्सएप की। यहाँ पे आपको करना क्या है कि जिसमें आपको दिक्कत यानी नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे क्या चीज़ें यहीं से आपकी सारी नोटिफिकेशन हैंडल होगी, ठीक है। तो क्या करना है आपको, देखिए यहाँ पे आपको मैसेज आने पर कौन सा रिंग बजेगा वो यहाँ पे है, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक कीजिए और अब यहाँ पे साइलेंट होगा आपका 80 फ़ोन ही, मतलब ये रिंगटोन है बेसिकली। आप सभी को प्ले करके देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारी रिंगटोन्स है। तो जस्ट उसके ऊपर टिक लगा दीजिएगा, ठीक है। और जो मतलब आपको पसंद आती है उसके ऊपर टिक लगानी है। ये कभी कभी क्या होता है कि डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड जो है हमारा काम नहीं करता है, तो आप यहाँ पे कोई एक और लगा सकते हैं, ठीक है। तो वो काम हमारी कर जाती है। इसको आप कर लीजिए। बाकी बैक चले जाइए और यहाँ पे वाइब्रेशन को आपको इनेबल करना है, क्योंकि यहाँ पे मैं वाइब्रेशन करता हूँ डिफ़ॉल्ट, ठीक है। मैं यहाँ पे लॉन्ग शॉट को सिलेक्ट करता हूँ तो ये फ़ोन वाइब्रेट हो रहा है। अभी लॉन्ग होगा तो इसके ऊपर जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो ये होता है पहले, तो आप उसको ट्राई कर सकते हैं। और इसे किसी एक को डिफ़ॉल्ट पर आप ट्राई कीजिए। मतलब क्या होगा कि जब मैसेज आएगा तो आपको नोटिफिकेशन अगर नहीं भी आती है तो आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा, जिससे कि आप अंदाज़ा लगा पाएंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसे डिफ़ॉल्ट कर दूँगा। और लाइट की यहाँ पे इशू है तो यहाँ पे आपको लाइट चूज़ करनी है, तो यहाँ पे आप रेड रखिए या फिर कुछ भी रख सकते हैं। ये ज़्यादातर सभी फ़ोन में काम नहीं करती है। और उसके बाद यहाँ पे ग्रुप्स की नोटिफिकेशन किस तरीके से आपको बजेगी वो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। और यहाँ पे कॉल्स की नोटिफिकेशन कैसे आएगी तो वो आपको रिंगटोन यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। और बाकी आपने ये सब कुछ कर रखा है, फिर भी अगर ये शो नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे बंद कर दीजिए इसे। और उसके बाद आपको यहाँ पे फ़ोन की सेटिंग खोलिए अपने फ़ोन की। यहाँ पे सेटिंग के ऊपर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे हम और यहाँ पे ऐप्स के ऊपर दबाइए, ठीक है। ऐप्स के अंदर आना है, फ़ोन के सारे ऐप्स यहाँ पे खुल जाएंगे आपके। नीचे स्क्रॉल कीजिए, व्हाट्सएप आपको लास्ट में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे व्हाट्सएप थोड़ा सा ऊपर, यहाँ पे व्हाट्सएप के ऊपर दबाइए, ठीक है। व्हाट्सएप पर हमने दबाया, जस्ट नोटिफिकेशन के ऊपर दबाइए और यहाँ पे ये आपका बाय डिफ़ॉल्ट अगर बंद है शो नोटिफिकेशन तो इसको चालू कर दीजिएगा, ठीक है। और ये आपको ऑन रखना है नोटिफिकेशन, तभी आपको नोटिफिकेशन मिल पाएगी। साउंड भी आपको यहीं से आएगा। तो और यहाँ पे देखिए एक और चीज़ है कि क्वाइट डिलीवरली, ये क्वाइटली, ठीक है, डिलीवर क्वाइटली। तो ये अगर ऑप्शन आपका इनेबल है तो आपको इसे शो अलाउ साउंड कर देना है और उसके बाद प्रॉब्लम आपकी फिक्स हो जाएगी।